नमस्कार दोस्तों, चंद्रावती का रसोई में आपका स्वागत है। चाय तो आपने बहुत पिए होंगे, लेकिन आज हम ऐसी चाय बनाएंगे जो टेस्टी के साथ हेल्दी भी होगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने 4 कप दूध में 2 कप पानी मिलाकर ले लिए हैं। अब हम इसे 1-2 उबाल आने तक अच्छे से उबाल लेंगे। दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसमें हम 2 चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। किसी को कड़क चाय पसंद होता है तो किसी को नॉर्मल चाय पसंद होता है, तो आप अपने हिसाब से चाय पत्ती कम या ज़्यादा डाल लीजिएगा। अब इसे हम मीडियम आंच पर 2 से 3 मिनट तक इसको चला चला कर पकाएंगे। चाय को जितना ही चला चला के उबाला जाता है, चाय उतना ही अच्छा से पकता है और उसका टेस्ट भी बहुत अच्छे से बढ़ जाता है। अभी चाय के कलर देखने में देखिए कितने लाइट है। इसका मतलब ये नहीं कि हमने इसमें चाय के पत्ती कम डाले हैं। हम इसे जैसे जैसे पकाएंगे चाय के कलर उतना ही गाढ़ा होते जाएगा। तो बस हमें इसे अच्छे से पकाते रहना है जब तक कि इसका कलर अच्छे से बदल ना जाए। इसे पकाते हुए लगभग 4 से 5 मिनट हो गया है और देखिए इसका कलर कितना अच्छे से बदल भी गया है। इसमें अदरक और चीनी डालने के बाद इसका कलर और अच्छा से बदल जाएगा। हर घर के चाय बनाने के तरीका अलग होता है, लेकिन आज जो हम चाय बना रहे हैं इसी तरीके से टपरी वाले अपने चाय बनाते हैं। तो इस तरीके से आप एक बार चाय बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसके लिए हम अदरक कूट लेते हैं। आप खीस के भी डाल सकते हैं, लेकिन कूट के डालने से चाय के स्वाद बढ़ जाता है। हमने गमले में अदरक लगाए हुए हैं, तो हम हमेशा ताज़ा अदरक के यूज करते हैं। ताज़ा अदरक यूज करने से टेस्ट दुगना हो जाता है। अब हम इसमें 4 से 5 अदरक के पत्तियां डालेंगे और इसे भी अदरक के साथ कूट लेंगे। ये डाल के चाय पीने से सर्दी, खांसी, सर दर्द, जुकाम बहुत जल्दी ठीक हो जाता है और ठंड में शरीर के लिए बहुत लाभदायक भी होता है। तो अगर हो सके तो आप अपने गमले में इसे ज़रूर लगाइएगा। अब हम इसे अच्छे से कूट लेंगे। अब हम चाय में कूटे हुए अदरक को डालेंगे और 1 से 2 मिनट तक और अच्छे से पकाएंगे, जिससे अदरक के फ्लेवर चाय में अच्छे से मिल जाए। चाय में कितना अच्छा कलर आया हुआ है और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें 3 चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जो टपरी वाले होते हैं वो हमेशा चीनी लास्ट में डालते हैं। चीनी लास्ट में डालने से चाय पानी जैसे नहीं दिखता है। चीनी डालने के बाद हम इसे आधी से 1 मिनट तक और उबालेंगे, जिससे चीनी अच्छे से मिल जाए। चीनी अच्छे से मिल गई है। अब हम इसमें 1 कूटी हुई इलायची डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाकर छान लेंगे। तो लीजिए, आपकी स्पेशल चाय तैयार है। आप इसका आनंद पराठा या चाय किसी के साथ भी ले सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।